ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال الله سبحانه وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شریف پڑھ لیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتهمي محمد کی آمد بشیراً نذیراً فصلوا علیہ کثیراً کثیراً انتہائی میرے واجب الاحترام بزرگو عزیزو دوستو اللہ جل شانہ نے حضرت انسان کو دو چیزوں سے پیدا کیا ایک انسان کو اللہ جل شانہ نے جو دو چیزیں عطا فرمائی ایک جسم اور ایک جسم کے اندر روح اور دونوں کا تعلق
اللہ نے اتنا مضبوط جوڑ دیا کہ دونوں ایک دوسرے کے بغیر مکمل ہیں، نامکمل. اور ان دونوں میں سے اللہ نے قیمتی چیز کون سی بنائی؟ جس کو اللہ نے چھپا رکھا وہ روح ہے. اور اللہ جل شانہ نے اس روح کو اعزاز بھی بڑا عطا فرمایا. اگر یہ روح اللہ کے دربار میں اس حالت میں پہنچ گئی کہ انسان کو کامیابی والے اعمال، یا یوں سمجھ لیں کہ روح زندہ رہی، تو اس کا ٹھکانہ، جسم کا ٹھکانہ قبر اور روح کا ٹھکانہ الیہ، وہ ساتوں آسمان سے اوپر. اور روح اگر مردار ہو گئی تو جسم کا ٹھکانہ قبر اور اس کا ٹھکانہ سجیل، وہ زمین کے سب سے نیچے. جتنی قیمتی چیز ہوتی ہے اس کی اتنی ہی قدر ہوتی ہے. اور جزا و سزا کے معاملے میں اس چیز کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کیا جاتا. یار سارے ہی ہوتے ہیں، جو یار خاص ہوتا ہے اس کی انسان جو ہے بے مروتی، دوست سے برداشت نہیں ہوتی. پھر کہتا یار سب کرتے کوئی پرواہ نہیں، تو نے جو کیا نا یہ گلہ میرے سے برداشت نہیں ہوا. اس کی اہمیت کا اندازہ یوں بتلا دیا کہ اس کے ٹکانے اللہ نے آسمانوں پہ رکھ دیے. اور انسانی جسم کے ساتھ اللہ نے اس روح کا تعلق اتنا مضبوط بنا دیا کہ جسم میں روح ہے تو ساری چیزیں کارآمد ہیں، اور جسم میں روح نہیں چیزیں تو موجود ہیں لیکن اس میں سے ایک بھی کارآمد نہیں. تو جسم کو بچانے والی بھی اللہ نے چیزیں عطا فرمائی، اور روح کو بچانے والے بھی اللہ نے اعمال بتلائے، گندگی سے، ناپاکی سے، اسی طریقے سے دوسری چیزوں سے اپنے جسم کو پاک رکھو. اور اس کی غذا اللہ نے ہر چیز عطا فرما دی کہ اپنے جسم کو اس چیز سے تقویت عطا کرو، اپنے جسم کو اس چیز سے بڑھاؤ. نعمتیں ہیں، فروٹ ہیں، سبزیاں ہیں، کھانے ہیں، مشروبات ہیں. نقصانات سے بچنے کے سبب بتلا دیے، اور فائدے کے اسباب بھی اللہ نے بتلا دیے. اسی طریقے سے اللہ جل شانہ نے روح کو پہنچنے والی جن چیزوں سے نقصان ہوتا ہے اللہ نے وہ بدلا دی. گناہوں والی زندگی، اللہ سے دوری، اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کی ناقدری. اور روح زندہ رہے گی کب تک؟ جب تک اپنے آپ کو ایسے ماحول میں رکھیں گے جیسے مچھلی کے لیے پانی ہوتا ہے، ایسا ماحول اللہ کا ذکر، اللہ کا ڈر، اللہ کے عوامر کی فرما برداری، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر زندگی گزارنا. تو ان دو چیزوں کا مرکب بنا کر اللہ جل شانہ نے انسان کو دنیا کے اندر کامیاب ہونے کے لیے بھیجا. اور کلمہ پڑھنے کے بعد انسان کو اللہ نے چار بڑے فرائض عطا فرمائے، دو ظاہر کے، دو باطن کے. بنی الاسلام علی خمس، شہادت ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، یہ بنیاد صلی اللہ علیہ وسلم. چار اعمال انسان کو دیے کہ دو کا تعلق اجتماعیت کے ساتھ ہے اور دو کا تعلق انفرادیت کے ساتھ ہے. ان چار اعمال میں سے پہلا عمل، پہلا رکن اللہ نے کلمے کے بعد نماز، اس کا تعلق اجتماعیت کے ساتھ ہے. اور کلمہ پڑھنے کے بعد زکوٰۃ، نماز کے بعد زکوٰۃ،
ہم کہتے ہیں کلمہ نماز اور روزہ نہیں، ترتیب غلط ہے، کلمہ نماز زکات روزے کی فرضیت مدینہ شریف میں ہوئی، اور حج کی فرضیت نو ہجری کے اندر ہوئی، تو پہلے فرض جو آئی وہ ہجرت کے دوسرے، وہ اپنا مکی زندگی کے اندر اعلان نبوت فرمانے کے بعد دوسرے سال کے اندر حکم آ گیا نماز کا، پھر جب جہاد کی باری آئی نکالو تؤمنون باللہ ورسولی وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، لاؤ اپنا مان لے کے آؤ، یہ نہیں کہ روزہ تھا نہیں، یہ نہیں کہ نماز نہیں تھی، آدم علیہ السلام کو فجر کی نماز، نوح علیہ السلام کو ظہر کی نماز، یونس علیہ السلام کو عصر کی نماز، عیسیٰ علیہ السلام کو مغرب کی غالباً نماز، موسیٰ علیہ السلام کو عشاء کی نماز، ساری چیزوں کا مرکب بنا کر جناب محمد مصطفیٰ کو پانچوں نماز عطا فرما دی. کیونکہ عرش عظیم کے مالک نے اعلان کرنا تھا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورغیت لکم الاسلام دینا. جناب آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک پروردگار عالم نے کسی بھی نبی سے یہ اعلان نہیں کروایا جو اعلان دین کے مکمل ہونے کا، مکے کے در یتیم آمنہ کے لال جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کروایا ہے. دو اعمال کا تعلق، دو ارکان کا تعلق اجتماعیت کے ساتھ جوڑ دیا اور دو کا تعلق انفرادیت کے ساتھ جوڑ دیا. فرمایا روزہ انسان رکھتا ہے، بیوی کو پتہ نہیں لگتا، بچے کو پتہ نہیں لگتا، دکانداروں کو پتہ نہیں لگتا، گاہکوں کو پتہ نہیں لگتا، امیروں کو پتہ نہیں لگتا، غریبوں کو پتہ نہیں لگتا، یار دوستوں کو پتہ نہیں لگتا، ماں باپ کو پتہ نہیں لگتا. فرمایا جتنا چھپا ہوا عمل ہے اتنا ہی اللہ جل شانہ نے چھپا ہوا چھپی ہوئی جزا عطا فرما دی، اتنا ہی اللہ نے چھپا ہوا اجر عطا فرما دیا. الصوم لی و نجزی بہ، روزہ میرے لیے رکھا اس کا اجر بھی میں ہی عطا فرماؤں گا. اب کتنا دے گا اس کو ہی پتا ہے. نماز کے ثواب کا بتلا دیا، زکوٰۃ کے ثواب کا بتلا دیا، حج کے ثواب کا بتلا دیا، زکوٰۃ کے ثواب کا بتلا دیا، صدقے خیرات کے ثواب کا بتلا دیا، لیکن رمضان المبارک کے روزے کا ثواب اللہ نے چھپا کے رکھا کہ انسان کے اندر کا عمل ہے. دو آدمی بیٹھے ہوں دوسرے کو پتہ ہی نہیں ہوتا روزہ ہے کہ نہیں. اور میرا حبیب اعلان فرما دے جس طرح چھپا ہوا عمل ہے اجر بھی اتنا دوں گا، قیامت کے دن سارے اجروں پہ یہ بھاری ہو جائے گا. تو سال میں اللہ ایک دفعہ عطا فرماتا ہے، رکھ لینے چاہیے، کوئی حرج نہیں. تو دو اعمال کا تعلق اجتماعیت کے ساتھ، دو کا انفرادیت کے ساتھ. سب سے پہلی بنیاد لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، اور یہ کلمے والا عمل اپنانا اور پھیلانا کتنا اونچا عمل ہے. امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو روانہ کیا اور فرمایا جب زید بن حارثہ، عبداللہ بن رواحہ، جعفر بن طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لیا، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب جعفر بن طیار کے ہاتھ سے جھنڈا گر جائے تو زید بن حارثہ کو دے دینا، اس کے ہاتھ سے گر جائے عبداللہ بن رواحہ کو دے دینا. اور لشکر کی روانگی کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے دن صبح صبح حکم دے دیا. عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سواری بڑی تیز تھی، کہنے لگے آخری جمعہ ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارا تینوں کا نام لیا، لگتا ہے ہم واپس نہیں آئیں گے. یہ شرگوئی ہوئی نا حضور علیہ السلام سے. جعفر بن طیار کے ہاتھ سے جھنڈا گر گیا، لگتا ہے جعفر بن طیار اپنے ہاتھ سے اپنی زندگی میں تو جھنڈا گرنے نہیں دے گا. زید بن حارثہ کا بھی یہی حال ہے، عبداللہ بن رواحہ کا بھی یہی حال ہے، لگتا ہے جب دو چلے گئے میرا نام بھی تیسرے نمبر پر آ گیا، لگتا ہے میں بھی اپنے گھر واپس نہیں آؤں گا. دل کے اندر خیال کیا، بیٹھے سوچنے لگے، فرمانے لگے سواری بھی میرے پاس تیز ہے
दूसरे लश्कर से अल्लाह अकबर सवारी चलाने का अंदाज भी मेरे पास बड़ा ज्यादा है, मेरी सवारी ताकतवर भी है, अगर वो एक दिन पहले भी चले गए मैं अपनी सवारी को तेज दौड़ा कर उनके साथ पहुंच जाऊंगा। जुमे का दिन आया, मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमाने के लिए मिंबर पे तशरीफ लाए, आपकी निगाह अब्दुल्लाह बिन रवाहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के चेहरे पे पड़ी, रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खामोश रहे। जब जुमे से फारिग हुए, अब्दुल्लाह बिन रवाहा, मैंने तो तुझे लश्कर के साथ भेजा था, सारा लश्कर चला गया तो पीछे क्यों रह गया? हुजूर अलैहिस्सलाम के पास बैठ के रोने लग गए, कहने लगे कमली वाले आखिरी मस्जिद नबी का जुमा है, मुझे पता नहीं वापिस आऊंगा या नहीं, लेकिन तेरी जुबान का कहा यकीन दिला रहा है, कमली वाले मेरे पास सवारी बड़ी तेज है, मैं उनके साथ जाके मिल जाऊंगा, रास्ते का भी मुझे पता है, मुझे रहबर की जरूरत नहीं, रहमत वाले नबी बस आखिरी जुमा आपके पीछे पढ़ना था, मैंने नमाज भी आपके पीछे पढ़नी थी और आपका रज रज के दीदार करना था। हुजूर की आंखों में आंसू आ गए, आपने फरमाया अब्दुल्ला बिन रवाहा तेरी सारी बातें अपनी जगह हैं, लेकिन वो लश्कर कब रवाना हुआ? अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहने लगे सुबह रवाना हुआ, फरमाया तू आधे दिन के बाद जा रहा है, कसम है उस रब की जिसके कब्जे में मेरी जान है, तू सारी सातों आसमान और जमीन को सोने चांदी से भर के खैरात कर दे, उनके आधे दिन के सवाब को नहीं पहुंच सकता। ला इलाहा इल्लल्लाह, कितने मुकद्दरों वाले लोग हैं, किसी के हिस्से में दुकान आ गई, किसी के हिस्से में कारोबार आ गया, किसी के हिस्से में खेती बाड़ी आ गई, लेकिन मुकद्दर वाले लोग हैं जिनके हिस्से में कलमे वाली मेहनत आ गई है। ये भी हमारी जिम्मेदारी है। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नासी तामुरूना बिलमारूफी व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनूना बिल्लाह। कितने कलमे की ताकत है। हजरत तुफैल दोसी रजी अल्लाह ताला अभी कलमा नहीं पढ़ा था मक्के में, अबू जहल के मेहमान बन के आए, ये दोस्त कबीले के सरदार थे, अबू जहल अपने कबीले का सरदार था, खातर तवाज़ो हुई, खाना पीना हुआ, सारे मामलात हो गए, हजरत तुफैल दोसी कहने लगे मुझे अबू जहल कहने लगा तेरे से एक राज की बात करनी है। मैंने कहा खैर हो, क्या राज की बात करनी है? कहने लगा एक मक्के की धरती पे नया नबी आया है जो हमारे लात और मनात को बुरा कहता है और कहता है भला जो हमारे बाप दादा क्या अकलमंद नहीं थे, हमारे पड़दादा क्या हमारी नस्लों में अकलमंद नहीं थे, हमने तो उनको इनके आगे झुकते देखा, इन्हीं से मदद मांगते देखा, इन्हीं को अपना हाजत रवा मानते देखा, इन्हीं को अपना पेशवा मुश्किल कुशा मानते देखा, आज एक यतीम खड़ा हो गया हमारे ही कबीले का है, हमारी कौम का है, उसके बाप दादे हमारे सामने रहे, वो खुद हमारे सामने पला बड़ा जवान हुआ, लेकिन आज उसने कुछ अरसा पहले अजीब ऐलान कर दिया, या अय्युहन नास कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह। मैंने कहा अच्छा उसकी बात को कोई मान भी रहा है कि नहीं? कहां ले ऐसे वैसे? उसकी बात को ऐसे मानना, फिर उन्होंने हमारी बात को मानना छोड़ दिया। उन्होंने कहा क्या हुआ? तुमने समझाया नहीं? कहा हर तरीके से समझाया, कभी हमने उन्हें प्यार से समझाया, कभी लाड़ से समझाया, कभी मार से समझाया, नहीं यकीन आता, सुबह हमारे साथ चल के देख लेना, उनके मानने वालों के कपड़े जिस्म से हम कुर्ता हटाएंगे, उनके जिस्म पर मांस तो क्या जिस्म में हड्डियां भी नजर नहीं आएंगी, उनके पेट पे पत्थर बंधे हुए होंगे, उनके पैर में जुत्ती नहीं होगी, उन्हें हमने मकान से बेमकान कर दिया, हमने उन्हें अपनी नौकरियों से निकाल दिया, हमने मुलाजमतों से निकाल दिया, अल्लाह अकबर का फिर वो क्या करते हैं? का बस उसका चेहरा देखते रहते हैं, अल्लाह अकबर हमारी मार खाते रहते हैं और अपनी जुबान से ला इलाहा इल्लल्लाह का नारा लगाते रहते हैं। उन्हें कहा है तुम्हारे ही ये? कहा हां। का कितना प्यार करते हैं?
कहने लगे इस बात का तो अंदाजा सुबह तू अब तुझे बताएंगे, माँ को सामने खड़ा कर देंगे, बाप को सामने खड़ा कर देंगे, बीवी बच्चों को सामने खड़ा कर देंगे और दरमियान में उसके मानने वाले को खड़ा कर देंगे और सामने उसे खड़ा कर देंगे जिसके कदमों पे फिदा हो रहा है। फैसला तू करना, अल्लाह अकबर मानने वाले से कह देना माँ बाप चाहता है या आमना का लाल चाहता है, छलांग मार के आमना के लाल के कदमों में बैठ जाएगा और कहेगा माँ कुर्बान, बाप कुर्बान, औलाद कुर्बान, बहन भाई कुर्बान, मैं हर चीज को छोड़ सकता हूं मोहम्मद के कदमों को नहीं छोड़ सकता हूं। अच्छा, उन्होंने कहा ओहो, इसका मतलब है जो उसका कलमा पढ़ लेता है उसके उसको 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 जमीन अलाट कर देता होगा, अराजी दे देता होगा, उसे पैसे में तोल देता होगा, लगता है उसे किसी कबीले की सरदारी देता होगा। कहने लगा सुबह चलना, ये भी तेरी गलतफहमी दूर कर देंगे। कहाँ लेके जाएगा? कहा सुबह लेके जाऊंगा, उसके दर की चौकट पर एक एक शख्स पड़ा होगा जिसका नाम अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु होगा। कहा अच्छा कौन है? कहा अल्लाहु अकबर। जाके उसे हाथ लगाना, उसकी नबज भी आहिस्ता आहिस्ता चल रही होगी। अल्लाह गनी, उसके सीने के अंदर हाथ लगाना, अल्लाह अकबर, दिल धड़क धड़क के कह रहा होगा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। उन्होंने कहा अच्छा, ये जवान लड़कों को काबू करता है? उन्होंने कहा लड़कों की तो बात ही छोड़ दे, लड़के तो दूर की बात है, तुझे 70 साल की बुढ़िया दिखाऊंगा जिसे सुबह मक्के के चौक में अबू जहल मार रहा होगा, दुर्रे मार रहे होंगे, अल्लाह अकबर, अपने मारेंगे, लाठियों से मारेंगे, रस्सियां बांध बांध के बूढ़ी औरत को खींचेंगे, अल्लाह अकबर, वो बूढ़ी औरत मार भी खाती जाएगी, अपनी जुबान से ललकारती जाएगी, किनको? मक्के के सरदारों को, और कहेगी ओ लोगो, मारना आसान है, सीने से इसके रसूल निकालना आसान कोई नहीं। अच्छा, कहा उनके मर्द मना नहीं करते? कहा वो भी तुझे दिखाएंगे, अल्लाह अकबर। एक जवान दरवाजे पर आया, सुमैया। का क्या हुआ? का जल्दी चल, तेरे शोहर को मक्के के चौक में अबू जहल पार्टी ने पकड़ लिया, वो पार्टी बड़ी मार रही है, मार मार के लहूलुहान कर दिया, मार मार के अदमुआ कर दिया। सैयदा सुमैया अपने छोटे नन्ने अब्दुल्ला को गोदी में लेकर अल्लाह अकबर मक्के के चौक में गई, चेहरा लहूलुहान है, होंठों से खून आ रहा है, चेहरे से खून आ रहा है, रुखसार मुबारक से खून आ रहा है, पैरों से खून आ रहा है, हाथों से खून आ रहा है, जिस्म का अंग अंग जख्मी है, अपनी बीवी को देख के रोने लगे। कहने लगे अगर तो मुझे मेरे ईमान में कमजोर करने आई है तो वापिस चला जा, वापिस चली जा, अगर तू मुझे इस हालत में मुबारकबाद देने आई है तो तेरा आना मुबारक हो। बीवी आई, सैयदा सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा आ गई और आके अपने शोहर के कान में कुछ कह दिया, अल्लाह अकबर। सैयदा सुमैया का कहना था अल्लाह अकबर, घर वाला और बेटा यासिर और अम्मार रजी अल्लाह तआला नो जोर जोर से आहत आहत का नारा बुलंद करने लगे। अबू जहल कहने लगा बीबी क्या कह के चली गई? कह लगी ये मर्द औरत का राज का मामला है, अल्लाह गनी। फिर आपने, फिर मेरे रहमत वाले नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की दीवानी अपने बच्चे को गोद में लेके जा रही है। अबू जहल कहने लगा बता तो सही तूने क्या कह दिया? अपने चेहरे के, अपने शोहर के चेहरे की तरफ देख के मुझको आने लगी। कहने लगी सही है ना, मुतमाइनों के घर चली जाऊं तो अपने ईमान में डगमगाएगा तो नहीं, मार खा के अपने अपना बयानिया तो नहीं बदल देगा? और नहीं नहीं, हाथ खड़े करके कहने लगा मेरी परवाह ना कर, बल्कि मुझसे वादा कर, जिस रास्ते पर मैं चला उसी रास्ते पे तू चल के आएगी, अल्लाह अकबर। ए सुमैया बतला तो जा क्या कह के गई है? कहने लगी मैंने कान में कह दिया जन्नत के कुंडे खटखटाता जा, अबू जहल की मार खाता जा। कैसे लोग हैं, ना कुछ लिया ना कुछ दिया, को कपड़ा लत्ता वगैरह। कहने लगी ये तो बात ही छोड़ दे, वो तो देने वाले नजर आएंगे। कौन? कहा मैं तुझे सिद्दीक अकबर दिखाता हूं। क्यों? वो क्या है? अल्लाह अकबर, तबूक का मौका है, सारी गठड़ी सर पर उठा के ले आया। रहमत दो आलम ने इतनी सी गठड़ी देखी, सहाबा के दिल के अंदर बात आ गई, आज अबू बकर पीछे रह जाएगा, उमर आगे निकल जाएगा, आज अबू बकर पीछे रह जाएंगे, उस्मान गनी माल देने में आगे निकल जाएंगे। रहमत वाले नबी ने सहाबा इकराम के चेहरे
की तरफ देखा, या अल्लाह आज मेरा अबू बकर इतना सामान लेके आया, उमर इतना बड़ा गट्ठर लेके आया, या अल्लाह मैं आज क्या पूछूं। परवरदिगार आलम ने ऐलान फरमा दिया, मेरा हबीबा परेशान न हो, अल्लाह अकबर हर जगह तेरा अबू बकर का पहला नंबर आएगा, अल्लाह अकबर हर जगह तेरा अबू बकर तुझे पहले खड़ा होता नजर आएगा। हुजूर ने फरमाया अल्लाह ने मेरे दिल में बात उतारी, मैंने उमर रजी अल्लाह तआला गढ़ की गठड़ी उठा के लाए, मैंने कहा उमर क्या लेके आया, कहा आधा लेके आया आधा छोड़ के आया। जब बारी सिद्दीक अकबर की आई, सवाल का अंदाज ही बदल दिया, हुजूर ने फरमाया सिद्दीक क्या छोड़ के आया, कहा सब कुछ ले आया, घर में अल्लाह उसका रसूल छोड़ के आ गया। देने वाले भी ऐसे हैं, लेते भी कुछ नहीं, फिदाई फिदा करते रहते हैं। उन्होंने कहा चल मुझे दिखा तो सही। उन्होंने कहा ना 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 ना, मैं अपनी गारंटी नहीं देता, तेरी गारंटी कहां से दूंगा। असल मसला तो उसकी बात नहीं सुननी, मैं अपनी गारंटी नहीं देता, तेरी कैसे दे दूं। जब मैं खड़ा होता हूं मेरा दिल भी कलमा पढ़ने को करता है, मैं भाग आता हूं। नबी तो नबी है, नबी के यारों के गुलाम हाफिज खुदा बस करोड़ी रहमतुल्ला अलैह करोड़ लाली सन के अंदर इतने बड़े बुजुर्ग थे, मैं रबीउल अव्वल में मगरिब की नमाज के बाद उनकी मस्जिद में बयान करके आया। अल्लाहु अकबर हाफिज किरोड़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया शहर के चौक में जहां से आबादी शुरू करती वहां बैठ जाया करते, कोई आके कहते हाफिज जी करोड़ का रास्ता दसो, फरमाया करते करोड़ का रास्ता बतलाऊं के तोड़ का रास्ता बताऊं, हाफिज जी कहते तोड़ का रास्ता क्या, फरमाते ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जिसकी तरफ कलमा पढ़ के सुनाते हिंदू बन या सिख फौरन कलमा पढ़ लिया करता। अंग्रेज की अदालत थी, अंग्रेज की अदालत में केस चला गया, हाफिज साहब रहमतुल्लाह अलैह को हाफिज किरोड़ी रहमतुल्लाह अलैह को बुला लिया, ये सारे जितने हिंदू हैं ये सारे आपके खिलाफ दरखास्त लेके आए हैं और ये कहते हैं मैं जबरदस्ती कलमा पढ़ाता है। हाफिज खुदा बख्श रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे मैं कलमा पढ़ाता हूं, ये कह रहा है ये कह रहा है। वहां हिंदू खड़े थे, वकील खड़े थे, जज भी मेरे अजीजों अंग्रेज था या हिंदू था, हाफिज जी ने यूं करके इशारा किया, फरमा इको मैं कलमा पढ़ाया, उंगली का इशारा होता वो हिंदू कहता ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, वकील की तरफ इशारा किया इको मैं कलमा पढ़ाया, वो कहता ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। जब कमरा अदालत में पांच छह हिंदुओं ने कलमा पढ़ा, जज कुर्सी छोड़ के भाग गया, उन्होंने कहा ये इसका कमाल नहीं, रहमत वाले रब का कमाल है। निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी, ला इलाहा इल्लल्लाह, जितना ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुबान से बोलेंगे, पानी जुबान मुंह के जरिए, रोटी मुंह के जरिए, खुश्क मेवाजात मुंह के जरिए अंदर जाते हैं, फिर जाके मैदे में, फिर जाके खून, फिर जाके फाजिल मादे, ये अंदर जाके बनते हैं। जितना जुबान पर ला इलाहा इल्लल्लाह का बोल आएगा उतने ही अंदर उतरेगा, उतने ही अंदर जाके ईमान मजबूत होगा। और ये जो खुद समझा रहा था ना, रात के अंधेरे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हर में काबा में तिलावत कलामुल्लाह कर रहे थे, इधर से अबू जाल जाके खड़ा हो गया, इधर मक्के का उतैबा उतबा जाके खड़ा हो गया, उधर से जाके उमैया खड़ा हो गया, दोनों अंधेरे में एक दूसरे को हाथ मार मार के कहने लगे तू कौन है, का चुप कर जा, तू कौन है, का चुप कर जा, हम वही हैं जो सुबह इसके रास्ते में कांटे बिछाते हैं, जहां से गुजरता है पत्थर बरसाते हैं, का अल्लाहु अकबर फिर यहां क्यों आ गए, का कहने लगे जब ये कुरान पढ़ता है हमें बिस्तर छोड़ने पर मजबूर कर देता है, तो फैल तूने कोई नहीं जाना। कहने लगे अच्छा ऐसी बात है, कोई चाय पानी हुक्का कोई दूर शूद नहीं, बस मुझे सोने दे। कुंडियां लगा दी, कमरा बंद, रोशन दान की चटकनियां, खिड़कियां बंद, ये क्या कर रहा है, कब बस तुझे नहीं पता जिस चीज से। बाद रवायत में लिखा कपास के फाये रुई के फाये लेके आ गया, कहने लगा ये अपने कानों में डाल ले। मैंने कहा इतनी भी बात क्या, बस तू जो कहते हैं ना एहतियाती तदाबीर कर,
हाँ तो फैल कहते हैं मैंने रूही के फाये अपने कानों में डाल लिए, मैं रात को करवट पे स्लेटा बिस्तर पे सोचता रहा, ऐसी क्या आवाज है जो सुनकर दीवाना हो जाता है। अल्लाह अकबर, मेरी आंख लग गई, मुझे नहीं पता मैंने कब करवट बदली और मेरे कान से रूही का फाया निकल गया। मैंने जैसे कान ऊंचा किया, कुरान पढ़ने की आवाज मेरे कानों में आना शुरू हो गई, मैं नींद से बेदार हो गया। फिर मैं उठ के बैठ गया, मैंने बिस्तर छोड़ दिया, फिर आहिस्ता आहिस्ता मेरे कदम खुद ब खुद चलने लग गए। फिर मैं दरवाजे के पास चला गया, मैंने दरवाजे का कुंडा खोला, जिस तरफ से आवाज आ रही थी मैं उसी तरफ चला गया। मैंने देखा एक हसीन चेहरा, कभी चौदहवीं के चांद को देखता हूं, कभी उसके चेहरे को देखता हूं, पैदा करने वाले की कसम है चांद पे तो मुझे छाया नजर आई, इसका चेहरा साफ नजर आया। अल्लाह अकबर, आवाज भी कुरान करीम की आ रही थी, नबूवत के जिस्म से खुशबू भी आ रही थी। मैंने कहा यह झूठा नहीं हो सकता, इसका जिस्म भी बेऐब है, इसका वजूद भी बेऐब है, इसका निलाने नबूवत भी बेऐब है, उतरने वाला कुरान भी बेऐब है, इसका खुदा भी ऐबों से पाक है, जो तिलावत कर रहा है पैगाम दे रहा है ये भी बेऐब है। कहने लगे मैं उनके पास जाके बैठ गया, नबूवत की जुबान से तिलावत हो रही थी, रहमत वाले नबी ने पढ़ना शुरू किया, मेरी आंखों से पानी निकलना शुरू हो गया, मैंने मक्के में चीखे मार मार के रोना शुरू कर दिया। अल्लाह अकबर, रहमत वाले नबी ने सलाम फेरा, मैं हाथ जोड़ के खड़ा हो गया, मैंने कहा अगली आयत कुरान की ना सुनाना, मेरा कलेजा फट जाएगा। हुजूर ने फरमाया क्या इरादा है? कहा वही इरादा जो तेरे अबू बकर उमर का है। कहा क्या? कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्नका रसूलुल्लाह। आज हमारे पास सब कुछ है लेकिन कलमे की ताकत नहीं है हमारे पास। माल की कमी नहीं, ताल्लुकात की कमी नहीं, पावर की कमी नहीं, मादी असबाब की कमी नहीं, लेकिन ईमान की बड़ी कमजोरी है। और पूरी दुनिया का कुफर आज हमारे से ईमान की ताकत मांगता है, असले की ताकत। आज तुम गौरी शाहीन एटम बम बनाओ, वो इससे चार हाथ ऊपर बना देता है, लेकिन मेरे अजीजो हर चीज के मुकाबले में आ सकता है, मुसलमानों के ईमान के मुकाबले में नहीं आ सकता। दुनिया की सुपर पावरें इस्लाम के आगे उन्होंने अपने आप को सरेंडर कर दिया था, हथियार डाल दिए थे। ये कलमे की ताकत। उस कलमे के बाद नमाज। इस नमाज का ताल्लुक इज्तमाईयत के साथ है। कलमा पढ़ने के बाद चार आमाल मिले, दो चीजें इज्तमाईयत, दो चीजें इंफरादियत। नमाज और हज इज्तमाई तौर पर, जकात, नमाज और हज मेरे नमाज ये इज्तमाई तौर पर और हज ये इज्तमाई तौर पर लोगों में करते हैं। रोजे का अमल खुफिया, जकात का अमल खुफिया। अब नमाज पर देखो कितना बड़ा खुदा ने मसला हल किया। और यह आज कब नाजिल हुई? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से जाने से 90 दिन पहले आयत नाजिल हुई है। अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। चार कुमाइस में अल्यौमा अकमलतु लकुम व अतममतु अलैकुम, अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम वअतममतु अलैकुम निअमती वरज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। चार कुमाए, आज तुम्हारे पर, तुम्हारे पर, तुम्हारे पर। उस वक्त कौन थे हुजूर के सामने? कौन थे उस वक्त? बुलंद आवाज़, डरो नहीं, कौन थे हुजूर के सामने? बुलंद आवाज़ से कौन थे? और बुलंद आवाज़ से, अल्यौमा अकमलतु लकुम अबू बकर वअतममतु अलैकुम निअमती उमर, अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम अबू बकर उमर वअतममतु अलैकुम निअमती उस्मान वरज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना।
फिर आपने नबुवत उधर अल्लाह ने सदाकत की मोहर लगाई, नबुवत ने अपनी जुबान से सदाकत की उस पर मोहर लगाई। अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नती खुलफाई राशिदीन अल महदीन, और लोगों इन चार के जिम्मे अपने सीने का सारा फैज दे के जा रहा हूं, इन चारों ने सारी उम्मत पे तकसीम करना है। मेरे बाद ये चार जो काम करेंगे समझना मोहम्मद रसूलुल्लाह ही कर रहा है। मसला ही हल। अच्छा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने आखिरी वक्त में क्या मांगा? कलम दबा दो। सबसे बड़ा यहां इतराज यह होता है कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला नुमा खड़े थे, फरमाने का हस्बुना किताबुल्लाह, अल्लाह की किताब ही काफी है। इतकादी मसाइल जो थे, एतकादी जो बात थी वो 90 दिन पहले कह के मुकम्मल कर दी। अब फजाइल के तौर पे कुछ कहा तो कुछ कहा होगा, लेकिन एतकादी तौर पे 90 दिन पहले बता दिया नाउजिल हज हज्जतुल विदा के मौका पर। उसके बाद हुजूर 3 महीने दुनिया में तशरीफ रखे रहे, जिंदा रहे, पैगंबर ने कोई ऐसी बात नहीं की। फिर दोनों इज्तमाई इबादत के ताल्लुक के साथ किसको जोड़ा? नौजिल हज को हज फर्ज, नौजिल नौ हिजरी को हज फर्ज हुआ। आपने सबसे पहले हज का अमीर जनाब अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुकर्रर किया। हजरत उमर भी मौजूद थे, उस्मान भी मौजूद थे, हजरत अली रजी अल्लाह तआला नु मौजूद थे, लेकिन किसको मुकर्रर किया जा रहा? नबी का चाचा अब्बास रजी अल्लाह तआला नु मौजूद थे, हुजूर के खानदान से हजरत अकील रजी अल्लाह तआला नु मौजूद थे। आपने सैयदना सिद्दीक अकबर को हज का अमीर मुकर्रर कर दिया। फरमाया अल्लाह ने उम्मत को मेरे हवाले कर दिया, और 9 हिजरी को हज के मौका पर मैंने उम्मत को सिद्दीक तेरे हवाले कर दिया। खलीफा बिला फसल अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु, ये रोला बात का है। फिर पीछे से जो फिर अहकाम आए, हज अली काफले के हज का चले गए, सिद्दीक अकबर, पीछे से जो अहकाम अल्लाह की तरफ से जिब्राइल अलैहि सलाम आए लेके आए। आपने हजरत अली को कहा, फरमाया जल्दी चला जा, अल्लाह का नबी यूं भी तो कह सकता था ना, और सिद्दीक अकबर यूं भी कह सकते थे कि देखो जी अभी अली मदीने से आए हैं, ये बाकी बातें आपसे आके करेंगे कि अल्लाह के नबी ने क्या हुक्म फरमाया। मेरे नबी ने इस सुराख को भी बंद कर दिया, ये सुराख भी बंद कर दिया। देखो जैसे कारी अतीक साहब इस मस्जिद के बारे में बतला रहे हैं, ये है, ये चीज बनेगी, ये चीज बनेगी, ये फिर बाकी आगे जो इज्तमाइयत की बारी आई, चंदे की अपील करनी, अब हनान साहब आपसे बात करेंगे, तो फिर मैं क्या ये बात नहीं कर सकते क्या? या आपसे ज्यादा वाकिफ नहीं है? आपकी कबीलदारी, आपकी रिश्तेदारी, आपकी ताल्लुकदारी, आपकी बरादरी, आपके रहना सहना मेरे से ज्यादा इनका यहां पे है, लेकिन मेरी बात से कहलवाया कि अल्लाह अकबर कि तेरे बात तेरी जुबान से बात जचेगी। अल्लाह ने इस बात की तेरे अंदर सलाहियत को रख दिया है, हमारे से मरतबे एतबाद में हर मामले में बड़े हैं। अब हजरत अली खानदान के हैं, तवज्जो करना, बड़ा मसला हल कर रहा हूं। हजरत अली खानदान के हैं, आपने यूं नहीं फरमाया अली ये कामा सिद्दीक के जाने के बाद आए, आपने फरमाया यूं नहीं कहा अली जल्दी चल, सवारी तेज ले जा, मेरी ऊंटनी ले जा, मेरी घोड़ी ले जा, मेरा घोड़ा ले जा, मेरे खच्चर पे चला जा, और जा सिद्दीक जा खिताब कर रहा होगा, जा खुतबा हज दे रहा होगा, वहां जाके कहना सिद्दीक जरा आप ठहर जाइयो, मेरा आप तारुफ कराओ, ये नबी का दामाद आया, नबी के चाचे का बेटा आया, नबी के खानदान वाला आया, बाकी बातें आपसे अली करेगा। फरमाया अली ऐसा काम कोई ना करना जो मैं तुझे बतला रहा हूं, जाके सारा सिद्दीक को बतलाना, सिद्दीक फिर उम्मत को बतलाएगा। इतनी सी रखी बराबर, कई गुंजाइश रखी सिद्दीक की खिलाफत में कोई दराड़े डाले। दूसरी इज्तमाइयत का ताल्लुक, इबादत का ताल्लुक नमाज से है। एक इज्तमाइयत हज की, सिद्दीक सामने आओ, एक इज्तमाइयत का ताल्लुक नमाज,
बुध के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मगरिब के वक्त बीमार हुए, आपने फरमाया मरू अबा बकर फलयुसल्ली बिन्नास, अबू बकर को कहो मेरे मुसल्ले पर आ जाए। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला ना कहने लगी कमली वाले वो रकीकुल कल्ब है, वो आपकी मौजूदगी में आपके मुसल्ले पे आके नहीं खड़ा हो सकता। आपने फरमाया आयशा ये राय मेरी नहीं है, हुक्म मेरे खुदा का है। जनाब सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला ने 17 नमाजें नहीं सोमवार 22 नमाजें, बुध की नमाजें, जुमेरात की नमाजें, जुमे की नमाजें, हफ्ते इतवार की नमाजें, बाज रवायत के अंदर आया जुमेरात से शुरू कर 22 नमाजें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में पढ़ाई। नमाजों के दौरान एक मरतबा सैयदना सिद्दीक अकबर को कोई काम पड़ गया जिसकी वजह से आप मस्जिद में नजर ना आए, हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने आकर कह दिया अस्सलात अस्सलात, कमली वाले नमाज के लिए तशरीफ ले आओ। आपने फरमाया अबू बकर को मुसल्ले पे खड़ा कर दो। कमली वाले ठीक है, जब बाहर देखा किसी सब में हजरत अबू बकर नजर ना आए, हजरत उमर से कह दिया नमाजी तो पढ़ानी है, आप नमाज पढ़ा दीजिए। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला मुसल्ले पर आ गए और आकर का अल्लाहु अकबर। हुजूर ने फरमाया आवाज किसकी? सैयदा आयशा कहने लगी मेरे बाप की तो कोई नहीं, हजरत अली की घरवाली फातिमा कहने लगता है चाची उमर की आवाज है। आपने फरमाया आयशा जल्दी से जरा पर्दा हटा, पर्दा हटाया गया। आपने बिस्तर से लेटे देखा उमर मुसल्ले पे खड़े थे, नमाजी तो थी। उमर में कोई शक है? उमर के ईमान में कोई शक है? उमर के खलीफा सानी में कोई शक है? फरमाया मेरे बाद कोई नबी होता ताजे नबूवत उमर तेरे सर पे सजदा, उमर तेरी राय पे खुदा का कुरान बोल पड़ता है, उमर जो मशूरा तू देता है फैसला अर्ज से वही आ जाता है। हजरत उमर को मुसल्ले पे देखा, हुजूर ने यूं अपने सराहने से सर उठाया और फरमाया ला उमर ला उमर ला उमर, उमर को मुसल्ले से पीछे करो, उमर को मुसल्ले से पीछे करो, मेरे अबू बकर को मुसल्ले पर लाओ। बाज जगह आया हजरत उमर ने नियत तोड़ दी, बाज जगह आया हजरत उमर ने नमाज मुकम्मल कर दी। सिद्दीक अकबर है सोने क्या हुआ, उमर ने नमाज पढ़ा दी। फरमाया अगर आज गुंजाइश रख ली कयामत तक सिद्दीक तेरी खिलाफत को लोग पर उंगलियां उठाएंगे, अगर नमाज हो गई सिद्दीक मुसल्ले पर आ जा और आकर दोबारा से नमाज पढ़ा, तेरे फर्ज अदा हो जाएंगे, उम्मत के नफिल अदा हो जाएंगे। अल्लाह अकबर। फिर कोई कहे ना दुनिया वालों को बता दूंगा मुसल्ला मैं तुझे दे के जा रहा हूं, अली जैसा मेरा दामाद भी मुसल्ले छीनने की जुर्रत नहीं कर सकता। अल्लाह अकबर। यहां लोगों का एक इतराज और बनता, लोग कहते कि वारस ही कोई नहीं सी जरा मर्जी आके बह जाता, यार इन्हें यह काम कर दिता है, इसने ये काम कर दिया, और यार तनी कोई नहीं सी, कोई वारस ही नहीं था, औलाद ना हो, विरासत किसके हिस्से में आती है? उलमा भी बैठे मुफ्तियां ने कराम, भाइयों में जाएगी, चाचा चाचे के बेटों में जाएगी। सिद्दीक नमाज पढ़ा रहे हैं, गुंजाइश कहीं भी मुस्तफा ने रखी, कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सिद्दीक अकबर नमाज पढ़ा रहे हैं, चाचा अब्बास इधर आइए, दामाद अली इधर आ जाओ, ये चाचे का बेटा ये चाचा, दोनों के कंधे पर हाथ रखा, फरमाया चलो मुझे भी सिद्दीक अकबर के पीछे ले जाओ, ये चाचा खानदान वाले जा रहे हैं। दुनिया है ना के तनी कोई नहीं सी, दुनिया है ना के वारस कोई नहीं सी, फरमाया जिनके बाद जदाद तकसीम होनी है उनको साथ लेके आ गया। साहबा इकराम को पता लगा सरकार आ गए, साहबा इकराम ने जगह खाली करना शुरू कर दी, हुजूर आगे आगे बढ़ते गए, सिद्दीक के कानों में भी पता लग गया हुजूर आ गए और नाक को पता लग गया नबूवत की खुशबू आई। सिद्दीक अकबर ने मुसल्ला छोड़ना शुरू कर दिया, आपने फरमाया ओम अबू बकर, चाचे को भी लेके आ गया, चाचे के बेटे को भी लेके आ गया और खुद मुसल्ले का वारिस आ गया, ताकि खानदान वाले भी दरमियान में दराड़े ना बने, कयामत तक आने वालों को बतला दो चाचे की मौजूदगी में, दामाद की मौजूदगी में, घर वालों की मौजूदगी में खुद मुसल्ले का वारिस कयामत की सुबह तक अबू बकर से मुसल्ला लेने नहीं आया बल्कि मुसल्ला देने के लिए आ गया। मुकाओ गले थे आओ, खड़े होकर ऐलान करो अली का हक था। इज्तमाई इबादत हज जो सबके सामने सबके साथ, इज्तमाई नमाज इज्तमाई अमल नमाज जो सबके सामने सबके साथ, दोनों जगह हुजूर ने अबू बकर को खड़ा कर दिया। बाकी रहा घर का मामला, औरत आई सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में,
आके अर्ज करने लगी, कमली वाले का जी, कमली वाले मुझे ये मसला दरियाफ्त करना है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया बोल। उसने मसला पूछा, रहमत वाले नबी ने बतला दिया। अल्लाह के नबी आपका शुक्रिया। जब उठ के जाने लगी, दरवाजे की तरफ पलट के यूं करके हुजूर की तरफ मुंह करके देखा, कमली वाले एक बात बताओ, अगर आप तो मसला पूछा आपने बतला दिया, आप अगर अल्लाह ना करे दुनिया से चले गए, हमें कोई मसला दरपेश आया, कमली वाले बताओ कहाँ जाएंगे, किससे पूछें। फातिमा भी तो आलिमा थी, हजरत अली भी तो आलिम थे, जो सहाबा के मामलात में सहाबा को मसाइल दरपेश हुआ करते, अली मसले हल किया करते। इंसान को औलाद अजीज होती है ना। कमली वाले, अगर आपके जाने के बाद मसला दरपेश हो जाए तो कहाँ जाएं। हुजूर ने यूं मुड़ के देखा, सैयद आयशा सर झुका के बैठी हैं। आपने फरमाया, आयशा, सैयद आयशा ने हुजूर के चेहरे की तरफ देखा, रहमत वाले नबी ने मुस्कुरा के दिखाया, फरमाया मेरी मौजूदगी में मेरे से मसला पूछना, जब मैं दुनिया से चला जाऊं तो आयशा बैठी है इससे मसला पूछ लेना, मेरी आयशा वही बताएगी जो मोहम्मद आयशा को बता के जा रहा है। खत्म होगी। फरमाया मेरे सहाबा और मेरे अहले बैत, अल्लाहु अकबर, मेरे अहले बैत कश्तीनों की मानी दें, सहाबा और अहले बैत कश्तीनों की मानी दें। कश्ती और सितारों का जोड़ बतला दिया। पहले जमाने में मेरे अजीजों घड़ियां नहीं हुआ करती, इंसान मेरे अजीजों धूप को देखकर वक्त का अंदाजा लगाया करते, शाम को सितारों को देखकर अंदाजा लगाया करते। फरमाया मेरे अहले बैत कश्तीनों की मानी दें, मेरे सहाबा आसमान के सितारों की मानी दें। फरमाया जैसे सितारों को देखकर रास्ता हमवार कर सकते हो, सितारों को देखकर वक्त का अंदाजा लगा सकते हो। फरमाया कश्ती तब चलेगी जब सितारे नूर वाले होंगे। इन आमनू भी मुस्लिमा आमन तुम भी फकद इहतदौ, मेरे जाने के बाद अगर ईमान लाना हो तो अबू बकर को देख लेना, उमर को देख लेना, उस्मान को देख लेना, अली को देख लेना, हसन को देख लेना, हुसैन को देख लेना, तलहा को देख लेना, साद को देख लेना, सईद को देख लेना, जुबैर को देख लेना, अब्दुल्ला बिन जुबैर को देख लेना, अब्दुल रहमान बिन औफ को देख लेना, मुआविया को देख लेना, अबू सुफयान को देख लेना, इकरमा को देख लेना, अबू जर गफारी को देख लेना। कमली वाले किस किस का नाम गिनाएगा। फरमाया अपने बाद मर्द और तो बूढ़े बच्चों में 400,000 सहाबा छोड़ के जा रहा हूं। फरमाया जिस तरह सितारों की मानिद, सितारों के एजाज, सितारों के मर्तबे को कोई नहीं पहुंच सकता, मेरे सहाबा के मर्तबे को भी कोई नहीं पहुंच सकता। अगर जन्नत में जाने का रास्ता तलाश करना हो तो इन सारे सहाबा में से किसी का दामन पकड़ लेना, इनकी यारी मोड़ की नहीं, इनकी यारी तोड़ की है, जिसका दामन पकड़ेगा ये तेरा हाथ जन्नत के दरवाजे के पास ला के छोड़ देंगे। कुरान ने पहले पारे में ऐलान कर दिया, पहले पारे का दूसरा रुकू, ऐसा ईमान लाओ जैसे ये लोग लेके आए। कौन? हमें दरअसल आदत कोई नहीं, ऐसा ईमान लेके आओ जैसे सहाबा ईमान ले आए। कौन ईमान लाया? ये ईमान। कलमा पड़ा, कपड़े तन से उतर गए, कलमा पड़ा घर से बेघर हो गए, कलमा पड़ा रिश्तेदारों ने घर की छत छीन ली, कलमा पड़ा अपने पराए हो गए, कलमा पड़ा बीवी बच्चे लैदा हो गए। आमीनों कमा आमन सुफा, ऐसा ईमान हम नहीं लाते बेवकूफ जैसे लेके आए। मक्के वालों ने उंगली उठाई, काफिरों ने कहा हम नहीं ऐसा ही मान लाते जैसे सब को। अला खबरदार, झिड़की आसमान वाले ने दी, अला खबरदार, इनको भौंकने वाला खुद कुत्ता हो सकता है, इनको भौंकने वाला बेवकूफ। फरमाया कुत्ता आसमान की तरफ भौंकने लग जाए तो उसकी भौंक आसमानों पे नहीं जाती, उसके चेहरे पर आती है। फरमाया ओ लोगो, अल्लाह अकबर, अगर इन्हें ईमान वाला मानोगे तो इनकी आवाज तुम्हारे पास आके टकराएगी। इस सोच सिस्टम में मेरे अजीज इको हो जाए तो जितनी आवाज को बढ़ाएंगे उतनी इको कानों में आएगी।
फरमाया अगर ये ईमान वाले तो तुम ईमान वाले, ये हिदायत वाले तो ये तुम हिदायत वाले, ये अकल वाले तो तुम अकल वाले, ये मर्तबे में बुलंद तो ये तुम मर्तबे में बुलंद, ये आस के रसूल तुम आस के रसूल। खबरदार खबरदार, इनकी तरफ उंगली उठा के गुस्ताखे रसूल कहोगे, इनकी तरफ उंगली उठा के बेईमान कहोगे तो आवाज इन तक नहीं जाएगी बल्कि टकरा के तुम्हारे कानों में आएगी। इसका मतलब है तुम खुद अपनी जुबान से ऐलान कर रहे हो हम बेवकूफ हैं, हम बेअकल हैं, हम बेईमान हैं। सहाबा पाक, सहाबा के साथ जो जुड़ गया वो भी पाक, सहाबा ईमान वाले, सहाबा के साथ जो जुड़ गया वो भी ईमान वाला, सहाबा पाक दामन, सहाबा के साथ जो जुड़ गया वो भी पाक दामन, सहाबा बाहया, सहाबा के साथ जो जुड़ गया वो भी बाहया, सहाबा हुजूर के आशिक, सहाबा के साथ जुड़ गया वो भी हुजूर का आशिक। तो मेरा अजीज हो, अल्लाह जल्ला सानू ने हमारे और हमारे दरमियान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान अल्लाह ने सहाबा का वास्ता रख दिया, फिर कुरान ने इसकी तस्दीक कर दी। फइल आमिनू आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फकद इहतदौ, ओ लोगो अगर तुमने ईमान लाना है तो मोहम्मद के यारों की तरह ईमान लाना। या अल्लाह इसे क्या, इससे क्या मिलेगा? फरमा ईमान लेके आ जाओ, तुम्हें अर्श वाला खुदा भी मिल जाएगा, रोजे वाला मुस्तफा भी मिल जाएगा। 19, 20, 21, 22, 23, 24, 99, 98 कहीं गुंजाइश रखी नहीं। इस्तमायत के जो दो आमाल थे, एक नमाज हज का, हुजूर अपनी हयाती में सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु को खड़ा करके चले गए। तो मेरे मोहतरम अज़ीज़ों दोस्तों बुजुर्गों, इस वक्त उम्मत के अंदर इख्तलाफात इतने बढ़ चुके हैं, इस वक्त उम्मत के अंदर इन इख्तलाफात की वजह से दूरियां इतनी आ गई हैं, लोग समझने को तैयार कोई नहीं, एक दूसरे पे हुटिंग करने को, एक दूसरे को नीचा दिखाने को, एक दूसरे को काफिर कहने को। फेसबुक भरी पड़ी है, यूट्यूब भरा पड़ा है, इसी तरीके से आप पैगाम देख लें, मिंबरों पर बैठने वालों ने एहसास कोई करना छोड़ दिया, चौकों चौराहों के अंदर बयान करने वालों ने एहसास करना छोड़ दिया, उम्मत को दूर किया जा रहा है। कुरान और सुन्नत की रोशनी में उम्मत को करीब लाया जाए, कुरान सुनाकर, नबी का फरमान बताकर और सीधे रास्ते से पर्दा हटाकर कि ये सीधा रास्ता है, इस रास्ते पर सहाबा इकराम भी मिलेंगे, इस रास्ते पर मुस्तफा भी मिलेगा, इस रास्ते पर मुस्तफा का खुदा भी मिलेगा, इस रास्ते पर कुरान भी मिलेगा, इस रास्ते पर हिदायत का नूर भी मिलेगा। अल्लाह जल्ला शानू हमें सहाबा इकराम को हकीकी मानों में रज़ी अल्लाह कहने की तौफीक कता फरमाए, और गुंबद खजरा से अल्लाह हमारा ताल्लुक दुनिया आखिरत के अंदर मजबूत बनाए, और यह ताल्लुक हमें सीधा अल्लाह के कदमों में ले जाए, और वहां जाकर हमारी बख्शिश, हमारी मगफिरत का अल्लाह जरिया बना दे। वाखिरु दावाना।